हेलो टू माय वंडरफुल पीपल, वेलकम बैक टू द सीक्रेट्स ऑफ वैदिक ब्यूटी। ये जो सर्दी का प्रकोप चल रहा है और इसमें अगर आपको खांसी हो गई है, बलगम वाली खांसी, सूखी खांसी, किसी भी तरह की खांसी हो गई है, आपने तरह तरह का कफ सिरप इस्तेमाल कर लिया है, राहत मिली है, आराम तो मिला है, लेकिन पूरी तरह से वो क्योर नहीं हुआ है। आप रात को जब भी सोने जाते हैं तो गले में खराश रहती है, थोड़ी देर सोने के बाद गला चोक महसूस होता है, फिर आपको खांसी होती है जिसकी वजह से आप सो नहीं पाते हैं और आपके साथ आपके फैमिली मेम्बर्स को भी डिस्टर्ब होता है, वो भी सो नहीं पाते, जाहिर सी बात है। सो आज मैं आपको ऐसा एक घरेलू नुस्खा, एक आयुर्वेद का काढ़ा बताऊंगी जिसको मात्र 3 दिन पी लेने के बाद उसको कितनी खुराक में लेना है, बड़े बच्चे बुजुर्ग उसको कितनी मात्रा में पी सकते हैं, कैसे पी सकते हैं, मैं वो आपको पूरा डिटेल में बताऊंगी, इसलिए आप वीडियो में बने रहिए। इस काढ़े को पीकर आपकी किसी भी तरह की खांसी हो, कितनी भी पुरानी खांसी क्यों ना हो, उन सबको वो 100 आउट ऑफ 100 समाधान देगा। सो बिना और देरी करे सीधा चलते हैं रेमेडी की ओर, बनाते हैं और उसका उपयोग भी कैसे करते हैं वो भी जानते हैं। सो आई होप आपको ये रेमेडी अच्छी लगी होगी एंड आई एम श्योर मैंने जिस तरीके से इसको बनाया है आप उस तरीके से उसको बनाइए और जैसी खुराक से उसको लेना है आप उस तरह से उसको लीजिए। आपकी खांसी जाना अनिवार्य है, आपको खांसी से 100 आउट ऑफ 100 राहत मिलेगा क्योंकि ये मैंने खुद पे ट्राई किया हुआ है। तो आई एम शेयरिंग दिस रेमेडी टू यू टू। अगर आप भी इस समस्या से जूझ रहे हैं तो आपको भी ये ज़रूर राहत देगा। सो प्लीज़ ट्राई इट आउट एंड प्लीज़ अप्लाई इट आउट। सो ये आपके प्रॉब्लम के लिए सोल्यूशन बना या नहीं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। सो आज के लिए इतना ही, फिर मिलती हूँ नेक्स्ट एक ब्यूटीफुल एंड इफेक्टिव रेमेडी के साथ जो सच में आपको राहत दे। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और मेरे वीडियोज़ को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। थैंक यू एंड नमस्ते।